अगर आप नए साल के मौके पर अपने बच्चों के साथ बोकारो के सेक्टर 4 में स्थित जवाहरलाल नेहरू जैविक उद्यान जाना चाहते हैं, तो ये एक बेहतरीन पर्यटन स्थल है। उद्यान की स्थापना बोकारो स्टील प्लांट प्रबंधन द्वारा 1989 की गई थी। आज यहाँ नया टॉय ट्रेन आ गया है, आप आनंद ले सकते हैं। जवानी की रेल में